सोहबत अल्लाह वालों की, सोहबत अल्लाह वालों की, अल्लाह से मिलवा जाती है सोहबत अल्लाह वालों की, अपना रंग दिखा जाती है सोहबत अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد سورة آل عمران کی تفسیر چل رہی ہے گزشتہ مجلس میں آیت نمبر 80 پر 5 تک تفسیر مکمل ہوئی ہے آج کی اس مجلس میں 6 آیتوں کی انشاءاللہ تفسیر ہوگی اور آج کی تفسیر سے اگر 6 آیتیں مکمل ہو گئیں تو 3 پارے ہمارے مکمل ہو جائیں گے۔ گزشتہ مجلس میں یہ بات ہمارے سامنے آئی تھی کہ اگر کوئی آدمی اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین لے کر آتا ہے تو وہ دین اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے، اللہ اس دین کو قبول نہیں کریں گے چاہے کوئی بھی دین ہو۔ اور اس کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہمارے سامنے گزر چکی ہیں، آج کی اس مجلس میں اسی کا کچھ حصہ آج کے درس میں بیان ہوگا۔ پہلی آیت آج کی، اللہ فرما رہے ہیں کیف یہدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ حَقٌّ وَجَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کیسے ہدایت دیں گے جو کہ کافر ہو گئے، کفر کرنے لگے ایمان لانے کے بعد۔ وَشَهِدُوا أَنَّ الرَّسُولَ، اور بعد اپنے اس اقرار کے رسول سچے ہیں، یعنی کہ وہ لوگ اقرار کرتے تھے کہ رسول سچے ہیں، حق ہیں، رسول ان الرسول حق، رسول حق پر ہیں، سچے ہیں۔ وجاءہم البینات، اور ان کو واضح دلائل ان کے پاس پہنچ چکے تھے۔ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے بے ڈھنگے لوگوں کو، یعنی ظلم کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کو اللہ رب العزت ہدایت نہیں دیتے۔ دوسری آیت اللہ فرما رہے ہیں اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، ایسے لوگوں کی سزا یہ ہے کہ ان پر اللہ تعالیٰ کی بھی لعنت ہوتی ہے، فرشتوں کی بھی، آدمیوں کی بھی۔ اب یہاں جو ہے ایک بات سمجھنے کی ہے کہ جو آدمی، یہاں اللہ رب العزت جو ہے مرتد کے بارے میں بیان کر رہے ہیں، یعنی مرتد کس کو کہتے ہیں، ایمان میں داخل ہو چکا تھا، اس کے بعد ایمان کو چھوڑ کر کسی دوسرے دین میں داخل ہو جانا، اس کو مرتد کہا جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ آدمی، وہ لوگ جو ایمان لانے کے بعد پھر کفر کرتے ہیں، یعنی کہ ایمان سے نکل جاتے ہیں، کسی دوسرے دین میں آ جاتے ہیں، اور باوجود ہے کہ وہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گواہی دے چکے ہیں کہ رسول حق پر ہیں، سچے ہیں، اور ان کے پاس کھلی دلیلیں بھی آ چکی تھیں، اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے کیا کیا، کفر اختیار کیا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں ان لوگوں کی سزا کیا ہے، تین طریقے کے عذابات ان کے اوپر۔ ایک ان علیہم لعنت اللہ، ان کے اوپر اللہ کی لعنت ہوگی، والملائکہ اور فرشتوں کی لعنت ہوگی، والناس اجمعین پورے دنیا کے انسانوں کی اس کے اوپر لعنت ہوگی۔ تو یہ تین طریقے کا عذاب ہو جائے گا، ایک اللہ کی لعنت، دوسرا فرشتوں کی لعنت، اور پھر پورے دنیا کے لوگوں کی لعنت اس کے اوپر ہوگی۔ لعنت کس کو کہتے ہیں، آسان طریقے سے اس کو سمجھنے کا یہ طریقہ یہ ہے کہ
एक तरफ अल्लाह की रहमत और एक तरफ अल्लाह की लानत। अल्लाह की लानत किसको कहते हैं? जिस बंदे के ऊपर अल्लाह की रहमत नहीं उतरती, गोया कि उसके ऊपर अल्लाह की लानत आ रही है। तो अल्लाह की लानत का, अल्लाह की रहमत का बंद हो जाना ही अल्लाह की लानत है। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं खालिदीन फीहा, वो हमेशा हमेशा उसी में रहेंगे, उसी लानत में रहेंगे वो लोग, कभी उस लानत से बाहर नहीं आएंगे। ला युखफ्फ अनहुमुल अज़ाब वला हुम युंदरून, उन पर से अजाब हल्का भी नहीं होने दिया जाएगा। उनके ऊपर जो अजाब होगा यानी कि जहन्नम में, उस अजाब में हल्का भी नहीं किया जाएगा, उस अजाब में तख़फीफ भी नहीं होगी। वला हुम युंजरून, और उनको मोहलत भी नहीं दी जाएगी, यानी कि उनको और एक मौका दिया जाए ऐसा भी नहीं, मौका भी नहीं दिया जाएगा उनको। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं इल्लल्लज़ीना ताबू मिन बादी ज़ालिका व असलहु फइन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। यहां अब एक तरीका बता रहे हैं लानत से, अल्लाह की बेरहमती से और सजा से बचने का बेहतरीन तरीका क्या है। इल्लल्लज़ीना ताबू, मगर वो लोग जो तौबा करते हैं, मिन बादी ज़ालिका व असलहु, और उसके बाद अपनी इस्लाह कर लेते हैं, फइन्नल्लाहा गफूरुर रहीम, सो बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़े बख्शिश करने वाले हैं, बड़े माफ़ करने वाले हैं। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक तरीका बता दिया कि भाई अगर वो गुनाह तुमसे हो चुका है, उसके अजाबात ये हैं, अगर इन अजाबात से बचना चाहते हो तो तरीका क्या है कि पक्की सच्ची तौबा कर लो, उसके बाद अपने आमाल को सही कर लो, तो क्या करेंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाहों को माफ़ कर देंगे। जुमा में भी इसी उनवान पर बात आई थी कि इर्तिदाद यानी इस्लाम को छोड़कर किसी दूसरे दीन में दाखिल होना बहुत बड़ा गुनाह है, गुनाह नहीं बल्कि शिर्क है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है शिर्क को हरगिज़ माफ़ नहीं करते, लेकिन अगर आदमी शिर्क करने वाला अल्लाह से पक्की सच्ची तौबा कर लेता है और आइंदा शिर्क नहीं करने का पक्का इरादा कर लेता है और अपने इस गुनाह के ऊपर अल्लाह के सामने नादिम होता है, शर्मिंदा होता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके गुनाह को माफ़ कर देंगे। और उसके लिए एक शर्त और भी है, शर्त क्या है कि आगे ज़िंदगी में अपने आमाल को सुधार लेगा। तो ये चार चीज़ें अगर पाई जाएं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी तौबा कबूल कर लेंगे, अगर नहीं तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल नहीं करते। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं इसी बात को, इन्नल्लज़ीन कफरु बादा ईमानिहिम सुम्मज़दादु कुफ्रन लन तुक़बल तौबतुहुम व उलाइका हुमुद्दालून। बेशक जो लोग काफिर हुए अपने ईमान लाने के बाद, फिर बढ़ते रहे कुफर में, उनकी तौबा हरगिज कबूल नहीं होगी। व उलाइका हुमुद्दालून, और ऐसे लोग ही गुमराह हैं। अब यहाँ जो है एक बात अल्लाह बता रहे हैं कि भाई जो लोग ईमान लाए, ईमान लाने के बाद फिर जो है ईमान से फिर गए और उसी कुफ्र में जो है बढ़ते ही चले गए, तो अल्लाह फरमा रहे हैं क्या है? ऐसे लोगों की अल्लाह तौबा हरगिज कबूल नहीं करते। कितना भी वो आदमी जो है तौबा करता रहे लेकिन उसकी तौबा कबूल नहीं होती। तौबा कबूल होने के लिए शर्त क्या है कि उस काम को छोड़ दे, उस गुनाह को छोड़ दे, और उस गुनाह के होने पर, गुनाह हो चुका है उसके ऊपर अल्लाह के सामने शर्मिंदा हो, अपने आप को जो है अपने आप में आदमी जो है बेइज्जती महसूस करे कि भाई अल्लाह ने मुझे इतनी नेमतें दी, अल्लाह की इबादत करने के बजाय किसी और को मैंने खुदा समझ लिया, कितना बड़ा मुझसे गुनाह हो चुका। अगर इस तरह आदमी शर्मिंदगी का इजहार करता है, नादिम होता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी तौबा कबूल करेंगे, वरना तो क्या करेंगे, यही लोग गुमराह हैं, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है गुमराही में उनको मुब्तला कर देंगे। आखिरी आयत जिसमें अल्लाह फरमा रहे हैं इन्नल्लज़ीना कफरू वमातू वहुम कुफारुन फलन युक़बला मिन अहदिहिम मिल्उल अर्दि ज़हबन वला विफ्तदा बि उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीमुन वमा लहुम मिन नासिरीन। बेशक जो लोग काफिर हुए और वो मर भी गए हालत कुफ्र ही में, सो उनमें से किसी का जमीन भर सोना भी न लिया जाएगा, अगरचे वो मुआवजे में इसको देना भी चाहे। उन लोगों को सजाएं दर्दनाक होगी, यानी दर्दनाक अजाब उनके लिए तैयार है। उमा लहुम मिन नासिरीन, और उनके लिए कोई मददगार भी नहीं। आखिरी आयत में अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि भाई अगर कोई आदमी कुफ्र इख्तियार किया और कुफ्र ही की हालत में उसकी मौत हो गई, अब हशर के मैदान में वो आदमी जमीन जितनी बड़ी है इसके भरकर सोना उसके बदले में देना चाहे, तब भी अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको कबूल नहीं करते। हालांकि हदीस शरीफ में बात आती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत
एक शहीद को हशर के मैदान में बुलाएंगे, बुलाकर कहेंगे कि भाई तेरा ठिकाना कैसा है। शहीद कहेगा कि अल्लाह मेरा ठिकाना बहुत ही बेहतरीन है। तो अल्लाह कहेंगे कि भाई क्या चाहता है, तो शहीद कहेगा कि अल्लाह एक मर्तबा फिर मौका दीजिए दुनिया में जाने का, दुनिया में जाकर क्या करूंगा, तुम्हारे रास्ते में जाऊंगा, जाकर जिहाद करके फिर शहीद होकर आपके दरबार में हाजिर होऊंगा। तो अल्लाह कहेंगे कि भाई इसका तो मौका नहीं है, चलो जो शहीद तुम हुए हो उसके बदले में तुमको ये नेमतें दी जाएंगी जन्नत में, जाओ चले जाओ। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत एक काफिर को बुलाएंगे, मुसलमान को नहीं। यहां समझने की जरूरत है, शहीद मुसलमान है और यहां दूसरे आदमी को अल्लाह बुला रहे हैं, किसको, काफिर को। तो काफिर को अल्लाह बुलाकर पूछेंगे कि भाई कैसा ठिकाना तो तेरा है, तो काफिर कहेगा कि अल्लाह बहुत बुरा ठिकाना है मेरा। तो अल्लाह फिर कहेंगे कि भाई क्या चाहता है, तो काफिर कहेगा कि अल्लाह अगर फिर मुझे दुनिया में भेज दिया जाए तो मैं जो है आपकी इबादत करूंगा, आपको जो है राजी करने की कोशिश करूंगा। और उसके बाद अल्लाह फरमाएंगे क्या भाई तू इस चीज के ऊपर राजी हो जाएगा कि अगर दुनिया की जमीन जितनी बड़ी है उसके बराबर तुझे मैं सोना दे दूंगा, और वो सोना तू इस अजाब के बदले में फिर मुझे दे देगा, क्या तुझे मंजूर है। तो आदमी कहेगा कि अल्लाह जरूर, दुनिया की जमीन जितनी बड़ी है उतना सोना मैं क्या करूंगा आपके लिए दे दूंगा, आपके रास्ते में सदका खैरात कर लूंगा। तो अल्लाह कहेंगे कि भाई तू झूठा है, तू झूठा है, झूठ बोलता है, जमीन बहुत बड़ी है, इतना इतनी बड़ी जमीन के बराबर सोना तू कैसे मेरे लिए ला कर देगा, जबकि मैंने दुनिया में बहुत ही मामूली सा हुक्म तुझे दिया था, वो क्या था कि मेरे अलावा किसी की इबादत ना कर, मेरे अलावा किसी के सामने अपने सर को झुका मत, मेरे अलावा किसी को अपना माबूद मत समझ, मेरे अलावा किसी को मुश्किल कुशा हाजत रवा मत समझ। इतनी छोटी बात तूने पूरी नहीं की और आज ये कह रहा है कि भाई जमीन भरकर सोना मैं आपके खिदमत में ला के दे दूंगा, तो ये तेरी बात जो है झूठी है। अल्लाह क्या करेंगे, जहन्नम में डाल देंगे। तो अगर कोई आदमी हशर के मैदान में ईमान वाला कुफर में चला गया, काफिर हो गया, वो आदमी हशर के मैदान में इस दुनिया की जमीन जितनी बड़ी है उतनी बराबर अगर सोना भी देना चाहे उस अजाब के बदले में, अल्लाह उस सोने को कबूल नहीं करेंगे। अब ये आयतें मुख्तसर सा जो है इसकी तफसीर हुई है, मुकम्मल जो है 6 आयतें हैं। इसके शान नुजूल जो है तफसीरों के अंदर, ये आयतें कब नाजिल हुई, क्या वजह थी, तो इसके बारे में मुख्तलिफ जो है वाकयात बताए जाते हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा की एक रिवायत है कि फरमाते हैं कि मदीने मुनव्वरा में 10 यहूदी ऐसे थे मदीने के अतराफ में, उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। कबूल करने के बाद कुछ दिन इस्लाम में रहे, बाद में वो लोग जो है क्या हो गए, इस्लाम को छोड़कर कुफ्र इख्तियार कर लिया। तो इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयतें नाजिल फरमाई। और एक रिवायत हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा की ही, फरमाते हैं कि एक आदमी था मदीने मुनव्वरा में, बुशैर नामी एक आदमी, उसका नाम बुशैर था, बशीर नहीं, बुशैर। तो वो आदमी ईमान कबूल किया, ईमान कबूल करने के बाद चंद दिन इस्लाम के अंदर रहा, ईमान में रहा, बाद में कुफ्र इख्तियार करके चला गया मक्के को। मक्के में जाकर कुफार मक्का से मिलकर बहुत ही जो है इस्लाम को और मुसलमानों को मिटाने की बड़ी इसने कोशिशें की, बड़ी मेहनतें की। तो इसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह आयतें नाजिल फरमाई। और एक रिवायत हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा की ही आती है कि एक आदमी इब्ने खतल, खा त्वा लाम ये हरूफ हैं, इब्ने खतल ने ईमान कबूल किया, ईमान कबूल करके मदीने को हिजरत करके आ गया। आने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको क्या किया, एक जिम्मेदारी उसके ऊपर रखी। क्या जिम्मेदारी, के भाई जाओ जाके जकात का सदके का माल वसूल करके लाओ। जैसा कि आजकल आप लोग देखते होंगे कि मदारिस के सुफरा हजरात जो हैं चंदे के लिए आते हैं, सदका जकात अतिया जो भी माल उनको देते हैं वो लोग ले जाकर मदरसे में देते हैं। तो इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ये तरीका था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस काम के लिए इस आदमी को मुतय्यन कर दिया, इसका नाम इब्ने खतल है। तो वो आदमी जो है चला गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए खादिम भी मुतय्यन कर दिया।
एक खादिम को लगा दिया उसके पीछे कि भाई इसके लिए खाना तैयार करो, इसकी ज़रूरतें पूरी करो। ये आदमी जो है बड़ी खिदमत कर रहा है दीन की, और गरीब लोगों की जो है मदद करने में इसका बड़ा हाथ है, लोगों से सदक़े वसूल करके ज़कात का पैसा ला कर यहाँ जमा कर रहा है बैतुल माल में। तो उसको भेजते भेजते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आदमी को साथ लगा देते हैं कि भाई इसका जो है पूरा ख्याल रखो। तो एक जगह जाना होता है, जाकर पड़ाव डालते हैं और वहाँ क़याम करते हैं। अब खाने की ज़रूरत है, भूख लग रही है, तो नौकर को खादिम को हुक्म देता है कि भाई खाना तैयार करो। अब ग़ुलाम जो है वो खादिम जो है अब खाना तैयार करने के लिए कोशिश करता है, शुरू करता है काम। तो जो वक्त था खाने का, उस वक्त में खाना तैयार नहीं हुआ, खाना तैयार होने में देर हो गई, तो गुस्से में आकर उसने क्या किया, उस ग़ुलाम को कत्ल कर दिया। सिर्फ खाना देर होने की वजह से, कोई बड़ा गुनाह नहीं, कोई बड़ी गलती उससे नहीं हुई, बस खाना जिस वक्त में तैयार होना था उस वक्त से वक्त जो है निकल गया, बाद में खाना ला रहा है, तो इसकी वजह से उसने क्या कर दिया, उस गुलाम को, उस खादिम को कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद अब इसको एहसास होने लगा कि भाई इस्लामी हुकूमत है, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में फैसला चला गया तो दो चीज़ें हैं, एक किसास में मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, या नहीं तो इसके घर वाले, इसके ख़ानदान वाले मुझे जो है फ़िदिया देने को कहेंगे, तो फ़िदिया मुझे अदा करना पड़ेगा। अब आदमी जो है अपने आप को किसास में कत्ल कराने के लिए भी तैयार नहीं, और उस आदमी के यानी जिस आदमी को इसने कत्ल किया है उनके घर वालों को दियत देने भी तैयार नहीं, पैसा देने भी तैयार नहीं। अब इसने सोचा कि भाई अगर मैं इस हालत में मदीने जाऊंगा तो दोनों सूरतों में से कोई एक सूरत ज़रूर मेरे साथ होगी, तो इससे बेहतर है इस्लाम को छोड़ते हैं, जाकर मक्के में जाकर अपने जो है रिश्तेदारों के साथ ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं। तो उसने क्या किया, चला गया मक्कतुल मुकर्रमा और जाकर ईमान को जो है छोड़ दिया, ईमान से निकल कर अपने रिश्तेदारों से मिलकर, अपने दोस्त अहबाब से मिलकर बहुत ही आयश उशरत की ज़िंदगी गुजारने लगा। और जाहिर सी बात है कभी अपनी कौम का आदमी किसी दूसरे दीन में चला जाए, कुछ दिन वहाँ रहकर वापस अपने दीन में आ जाए, तो अपने लोगों को बहुत खुशी होती है, बहुत जो है लोग खुश हो जाते हैं और उसके ऊपर पैसा लुटाते हैं, उसके ऊपर जो है हर चीज़ कुर्बान करने की करने को तैयार हो जाते हैं। तो ये वाकया उस ज़माने में पेश आया, तो वो आदमी जो है अपने रिश्तेदारों से जाकर मिला, मिलकर जो है बहुत ही आयश शरत की, बहुत पैसा उसके पास आ गया, बहुत सारा माल जमा हो गया, लौंडियाँ आ गई और हर वक्त जो है उसकी महफिल लगती थी नाच गाने की, और उस महफिल में ज़्यादा जो है अल्लाह की ज़ात के ऊपर निशाना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर निशाना जो है उस महफिल के अंदर लगाया जाता था, यानी कि अल्लाह को बुरा भला कहना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखाना अल्फाज कहना, यही मजलिसें उसकी लगती थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके ऊपर बहुत गुस्सा आया, बहुत आप जो है गमगीन हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया, इब्ने खतल के साथ तफसीरों में लिखा हुआ है, हदीसों में बात आती है कि इब्ने खतल एक आदमी, इसके साथ और तीन आदमियों का नाम लेकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहाबा ये चार आदमी तुमको जहाँ कहीं भी मिले इनको कत्ल कर दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म हो रहा है कि इन चार लोगों को जहाँ कहीं भी तुम पाओ कत्ल कर दो, ये लोग ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी गुजारने के लायक नहीं हैं, ज़िंदा रहने के मुस्तहिक नहीं हैं, इनको जहाँ भी पाओ क्या करो तुम उनको कत्ल कर दो। तो ये आदमी क्या किया, उसके बाद बहुत ही चार लोग जो थे बहुत ही जो है डर कर कहीं जाते नहीं थे, मक्के में रहते थे। उसके बाद फतेह मक्का का मौका आया, तो फतेह मक्का का मौका जब आया तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10,000 सहाबा की एक बड़ी जमात लेकर निकले मक्कतुल मुकर्रमा को, मक्कतुल मुकर्रमा फतह होना है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि भाई इब्ने खतल जो है काबतुल्लाह में चला गया है, और काबतुल्लाह का पर्दा पकड़कर, हजरे अस्वद का पर्दा पकड़कर उसके पीछे छुपा हुआ है,
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि भाई वो आदमी चाहे खाने काबे के अंदर क्यों ना हो, काने काबे का गिलाफ पकड़ कर ही जो है अपने जिंदगी के बारे में सवाल कर रहा हो, लेकिन उसके ऊपर रहम ना करो बल्कि उसको कत्ल कर दो। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे दिया तो उस आदमी को मकाम इब्राहिम और हजरे अस्वद के दरमियान का जो हिस्सा है, कुछ जो लोग हज के लिए गए हों या उमरे के लिए गए हों उन लोगों को मालूम होगा कि मकाम इब्राहिम एक जगह है हजरत अस्वद के सामने, और वो उस जगह से खाने काबा के दरमियान का हिस्सा कुछ फासले का है। तो वो आदमी जो है उस वक्त खाने काबा और मकाम इब्राहिम के दरमियान मुसलमानों को सहाबा को मिला तो सहाबा ने उसी जगह उसको कत्ल कर दिया। हालांकि मक्कतुल मुकर्रमा और मदीनतुल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फजीलतें बहुत ऊंची हैं, इससे पहले बात आई थी कि मक्कतुल मुकर्रमा और मदीने में रहते हुए कोई आदमी वहां के कीड़े को मार नहीं सकता, वहां के मच्छरों को मक्खियों को मार नहीं सकता, और वहां के छोटे छोटे जानवरों को हाथ नहीं लगा सकता, इतना ज्यादा वहां जो है उस जगह का एहतराम है। लेकिन यहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये एक आदमी को ही कत्ल करने का हुक्म क्यों दे रहे हैं? इसलिए कि उसने गुनाह ऐसा किया है कि अल्लाह को बुरा भला कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा। और इस्लाम के अंदर ये सजा है कि अगर कोई आदमी अल्लाह को बुरा भला कहता है, अल्लाह के नबी के शान में गुस्ताखियाना अल्फाज बकता है, तो उसकी सजा यह है कि उसको कत्ल कर दिया जाए। इस्लामिया हुकूमत अगर हो तो आज हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग गुस्ताखाना अल्फाज बक रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में, मुस्तकिल जो है एक सिलसिला चल पड़ा है कि हर महीना दो महीने के अंदर कोई ना कोई जो है दुश्मन खड़ा होता है अल्लाह के नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी करता है, सहाबा की शान में गुस्ताखी करता है, या फिर जो है अम्मी जान हजरत आयशा सिद्दीका आफीफा रजी अल्लाह अन्हा के शान में गुस्ताखी करता है। इस्लामी अगर हुकूमत होती तो उन लोगों को कत्ल कर दिया जाता। इस्लामी हुकूमत नहीं है, जमहूरी मुल्क है हमारा, सेकुलर मुल्क है, तो इस मुल्क में वो कानून, हम उस कानून के ऊपर अमल नहीं करेंगे, उस कानून को यहां नाफिज नहीं किया जाएगा। तो ये जो है उस वक्त ये आयतें नाजिल हुई। तो और भी जो है बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी जो है बातें हैं, लेकिन इन तमाम बातों का खुलासा मफहूम यह है कि अगर कोई आदमी इस्लाम में रहते हुए ईमान से फिर कर किसी दूसरे दीन में चला जाता है तो अल्लाह उसकी तौबा हरगिज कबूल नहीं करते। हाँ, कब उसकी तौबा कबूल होगी? जबकि वो आदमी अपने इस काम के ऊपर शर्मिंदगी का इजहार करे, नादिम हो अल्लाह के सामने, और आइंदा उस गुनाह को ना करने का पक्का इरादा हो, और सच्चे और पक्के दिल से अगर आदमी जो है उस गुनाह से तौबा कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस वक्त उसकी तौबा कबूल करेंगे। तौबे का दरवाजा खुला हुआ है, हर वक्त खुला है। कब तक? जबकि सूरज आज जो है कि जिधर से सूरज निकल रहा है और जिधर जाके डूब रहा है, सूरज निकलना और डूबना उल्टा हो जाए, यानी मगरिब में जाकर सूरज डूब रहा है, मशरिक से निकल रहा है, तो कयामत के करीब वो जमाना आएगा कि मगरिब में डूबने के बजाय सूरज मगरिब से निकलना शुरू हो जाएगा, मशरिक से निकलने के बजाय मशरिक में जाकर डूब जाएगा। तो उस वक्त तक तौबे का दरवाजा खुला हुआ है। और इसी तरीके से आदमी का इनफिरादी जो इंसान की जो जिंदगी है, उस जिंदगी में उसकी तौबे का एतबार कब तक है? जब तक के गरगरे की हालत शुरू ना हो जाए, यानी मौत की हालत, सकरात का मौका उसके ऊपर ना आए तब तक तौबे का दरवाजा उसके लिए खुला है। उससे पहले पहले आदमी तौबा कर ले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है उसकी तौबा को कबूल करते हैं। और इसी तरीके से तफसीर के अंदर एक और बात भी लिखी हुई है कि कुछ लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ईमान लाए, फिर ईमान से फिर गए, ईमान से फिरने के बाद उनको अपने अंदर जो है शर्मिंदगी महसूस हुई कि भाई दीन को छोड़कर, इस्लाम को छोड़कर हम किस तरफ जा रहे हैं। उसके बाद उन्होंने फिर पक्की सच्ची तौबा करके इस्लाम के अंदर आ गए तो अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली, उनके गुनाह माफ हो गए। तो यहां बताने का मकसद इन तमाम यानी कि छह आयतों की तफसीर हुई है, तो छह आयतों की तफसीर का खुलासा यही है कि मुर्तद होना, इर्तिदाद जो है बहुत बड़ा गुनाह है। इसी उनवान पर जुमे के अंदर भी बात आई थी। तो आज जो है हमारे बच्चे बच्चियां बहुत सारे जो है इस्लाम को छोड़कर दूसरे दीन में जा रहे हैं, यह हमारे लिए बड़ी बदनसीबी की बात है और बहुत ही जो है दुख की और दर्द की बात है। तो इसलिए जरूरी है कि जहां तक हो सके इस गुनाह से अपने आप को, अपनी जिंदगी को, अपने बच्चों के जिंदगियों को पाक करने की जरूरत है।
इर्तिदाद अगर हमारी जिंदगी में ना आए, इर्तिदाद का गुनाह हमारी जिंदगी में ना हो, उस गुनाह में हम मुलव्विस ना हो, वो गुनाह हमारे बच्चों की जिंदगी में ना हो, तो उसके लिए कोशिश ये करें कि हम जो है अपनी जिंदगी में दीनदारी लाएं और इसी तरीके से अपने बच्चों की जिंदगी में भी दीनदारी पैदा करने की कोशिश करें। आजकल जो है बहुत सारे लोग दीनदारी किसको समझते हैं कि भाई दीन के बारे में कुछ पढ़ लिया, कुछ जो है सीख लिया तो वो दीनदारी है। वो दीनदारी नहीं, वो इल्म है। इल्म अलग है, दीनदारी अलग है। दीनदारी क्या है कि भाई अल्लाह को एक समझे, अल्लाह के नबी को एक समझे और इसी तरीके से अल्लाह से अल्लाह की तरफ से जितने भी काम होते हैं, जो भी काम होता है वो हक समझे, इसी को जो है दीनदारी कहा जाता है। इन चीज़ों के ऊपर अगर किसी का ईमान ना हो, चाहे उसके पास दीन का बहुत सारा इल्म हो, उसको जो है इस्लाम के अंदर वो मकाम उसको नहीं दिया जाएगा जो एक दीनदार आदमी को दिया जाता है। वैसे तो आजकल जो है यहूदी इस्लाम को मिटाने की जो कोशिशें उनकी हो रही हैं, उन कोशिशों में एक कोशिश वो लोग ये कर रहे हैं कि तफसीर का इल्म वो लोग सीख रहे हैं और इसी तरीके से हदीस का इल्म सीख रहे हैं। यहां तक जो है लिखा हुआ है किताबों के अंदर के यहूदियों में बड़े बड़े ऐसे मुफस्सिर हैं, अगर वो लोग आकर हमारे सामने बैठ जाएं तो हम उनके सवालों का जवाब नहीं दे सकते, इतना उनके पास इल्म है कुरान का हदीस का। लेकिन फिर भी उन लोगों को अल्लाह रब्बुल इज्जत वो मकाम नहीं दे रहे हैं जो मकाम मुसलमानों को दे रहे हैं। तो ये जो है इल्म अलग चीज है, दीनदारी अलग चीज है। जिसकी जिंदगी में दीनदारी हो वो आदमी जो है उसका मकाम ऊंचा, उसकी फजीलत अलग है। जिसकी जिंदगी में दीनदारी ना हो, इल्म हो सिर्फ, तो उसका मकाम अलग है, उसकी फजीलत अलग है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हम तमाम को इस इर्तिदाद के गुनाह से अपने अपनी जिंदगी को भी और अपने आप को, अपने बच्चों के, अपने माशरे को इस गुनाह से बचने के और बचाने के अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आज के इस मजलिस से हमारे 3 पारे मुकम्मल हो चुके हैं। अब अगले मजलिस से इंशाल्लाह 4th पारा शुरू हो जाएगा। तिलकर रसूल जो है 3rd पारा है, मुकम्मल हो चुका है। रुकू भी मुकम्मल हो चुका है। अब माने और मतलब के हिसाब से यहाँ तक जो है एक हिस्सा पूरा हो चुका। अब अगले मजलिस के अंदर इंशाल्लाह 4th पारा शुरू होगा। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह